20 बच्चों की मौत के बाद बड़ा एक्शन। जहरीली कफ सिरप बनाने वाली कंपनी का मालिक रंगनाथन गोविंदन गिरफ्तार। जहरीली कफ सिरप से हुई 20 बच्चों की मौत के मामले में आखिरकार बड़ा एक्शन हुआ है। कई हफ्तों की खोजबीन के बाद पुलिस ने कोल्ड ड्रिप कफ सिरप बनाने वाली श्रीसन फार्मा कंपनी के मालिक रंगनाथन गोविंदन को गिरफ्तार कर लिया है। जानकारी के मुताबिक एमपीएसआईटी की एक विशेष टीम ने रंगनाथन को चेन्नई के एक अपार्टमेंट से गिरफ्तार किया। वह अपनी पत्नी के साथ फरार था और पुलिस को चकमा देने के लिए लगातार ठिकाने बदल रहा था। उस पर 20,000 रुपए का इनाम भी घोषित किया गया था। आपको बता दें कि यह मामला तब सामने आया था जब छिंदवाड़ा जिले में 20 बच्चों की किडनी फेलियर से दर्दनाक मौत हो गई थी। जांच में यह सामने आया कि इन सभी बच्चों ने एक ही कफ सिरप कोल्ड ड्रिप का सेवन किया था। जांच रिपोर्ट में इस सिरप में टॉक्सिक कंपाउंड्स के अंश मिले जो शरीर के लिए बेहद घातक थे। इस खुलासे के बाद पूरे प्रदेश में हड़कंप मच गया। स्वास्थ्य विभाग ने तुरंत कोल्ड ड्रिप सिरप की बिक्री और वितरण पर रोक लगा दी और श्रीसन फार्मा कंपनी के खिलाफ मामला दर्ज किया। मामला बढ़ने पर छिंदवाड़ा एसपी अजय पांडे ने कंपनी के मालिकों की गिरफ्तारी के लिए 12 सदस्यीय एसआईटी टीम का गठन किया। टीम ने इलेक्ट्रॉनिक सर्विलांस, बैंक ट्रांजैक्शन और मोबाइल ट्रैकिंग के जरिए रंगनाथन की लोकेशन का पता लगाया। आखिरकार स्थानीय सूत्रों की मदद से उसे चेन्नई के कांचीपुरम इलाके के एक फ्लैट से देर रात दबोच लिया गया। अब एसआईटी उसे दवा निर्माण की पूरी प्रक्रिया, कच्चे माल की खरीद, केमिकल सप्लायर और कंपनी के दस्तावेजों को लेकर पूछताछ कर रही है। जांच एजेंसियों के मुताबिक यह जानना जरूरी है कि जहरीला केमिकल सिरप में गलती से मिला था या फिर यह लागत घटाने की कोशिश में जानबूझकर किया गया अपराध था। कोल्ड ड्रिप सिरप से हुई इन मौतों ने पूरे प्रदेश में दवाओं की गुणवत्ता और सुरक्षा मानकों को लेकर बड़े सवाल खड़े कर दिए हैं। राज्य सरकार ने अब अन्य फार्मा कंपनियों के प्रोडक्ट्स की सैंपल जांच के आदेश दिए हैं और ड्रग एंड कॉस्मेटिक एक्ट के तहत जांच को तेज किया गया है। यह पूरा मामला न केवल प्रशासनिक चूक बल्कि फार्मा इंडस्ट्री में क्वालिटी कंट्रोल की खामियों की पोल खोलता है। जांच एजेंसियों का कहना है कि अगर दोष साबित हुआ तो यह भारत में फार्मा रेगुलेशन सिस्टम के लिए एक टर्निंग पॉइंट केस बन सकता है। प्रभातखबर.com, विश्वास वही, रफ्तार नहीं।